हाय। जैसे कि आपको सर्दी बहुत है, साइनोसाइटिस से परेशान हैं, एलर्जिक रेनाइटिस हो रहे हैं, छींके बहुत आ रहे हैं, सुबह सुबह बहुत ज़्यादा आपको परेशानी हो रही है, मॉर्निंग में एग्रावेशन होते हैं, तो काली बाइक्रोन बहुत ही इफेक्टिव है 30 पोटेंसी में। इसे आपको 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम लेने होंगे। सर्दी में वीकनेस काफ़ी लगते हैं, छींके बहुत आते हैं, साइनोसाइटिस की कंप्लेन हो रहे हैं साथ ही साथ, और बहुत ही ज़्यादा मॉर्निंग में लगे कि छींके बहुत ज़्यादा हो रहे हैं और एग्रावेशन हो रहे हैं, तो काली बाइक्रोन 30 पोटेंसी में बहुत ही इफेक्टिव है। इसे आपको 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम लेने हैं। अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें एंड ये मेडिकेशन स्टार्ट करें।